वेलकम टू ऑल ऑफ यू ऑन माई चैनल सुप्रियाज बर्ड। मेरी कविताओं की श्रृंखला जिसका नाम है कुछ अपने कुछ शब्द पर आए, इसमें जो भी कविताएं शामिल होंगी वो कुछ मेरी अपनी लिखी हुई कविताएं हैं और कुछ कविताएं ऐसी मिलेंगी जो कहीं से मैंने पढ़ी या सुनी और मुझे अच्छी लगी और मेरे मन को वो छू गई, जिन्हें मैंने अपने शब्दों में इस कविता की श्रृंखलाओं में जोड़ा है। लेकिन कुछ कविताओं में मैंने अपने भाव जोड़ दिए हैं और हर कविता के विषय में आप लोगों को उसकी शुरुआत से पहले बता दिया जाएगा कि मेरी कविता है या किसी और की। आप सबको बताना चाहूंगी कि मैंने अपनी कविताओं को हमेशा अपनी डायरी तक सीमित रखा, लेकिन मेरे अंतर्मन से आवाज आई कि जब डिवाइन हमें कोई गॉड गिफ्ट देते हैं तो वो हमारे तक सीमित रखने के लिए नहीं देते हैं, उस गॉड गिफ्ट को सभी तक पहुंचाना होता है। और मैंने अपनी किसी समय में लिखी हुई पुरानी कविताओं की डायरी को खोला और उन कविताओं को आप लोगों तक पहुंचाने की शुरुआत की है। शायद उन कविताओं के द्वारा और लोग भी अपनी भावनाओं से जुड़ सकें। इसलिए अगर आप लोगों को मेरी कविताएं पसंद आएं तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। एक बार फिर से चैनल से जुड़ने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया। आज मैं जो कविता अपने शब्दों के द्वारा यहाँ प्रस्तुत कर रही हूँ उसका टॉपिक है बचपन, जिसकी चार लाइनें किसी अज्ञात की हैं और सभी लाइनें मेरी यादें हैं। ये कविता का पार्ट वन है, पार्ट टू नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। तो शुरू करती हूँ अपनी कविता बचपन। बार बार आती है मुझको मधुर याद बचपन तेरी, गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी। चिंता रहित खेलना खाना वह फिरना निर्भय स्वच्छंद, रातों को तारों को गिनना आता था अद्भुत आनंद। रोना और मचल जाना भी क्या आनंद दिखाते थे, बड़े बड़े मोती से आंसू जयमाला पहनाते थे। तितलियों के पीछे फिरना गुड़ियों के खेल सुहाते थे, फूलों के खेतों में घुसकर सूरजमुखी चुरा कर लाते थे। सावन में झूलों पर चढ़कर लंबी पेंग बढ़ाते थे, फागुन में सखियों के संग मिलकर रंग गुलाल उड़ाते थे। पतझड़ की रातों में छत पर परियों के किस्से सुनते थे, अंधेरी रातों में सबको बनकर भूत डराते थे। कहाँ गई वो सारी खुशियाँ, बचपन की वो मासूम हंसी, गया ले गया बचपन की तू वो मस्त जिंदगी मेरी। बार बार आती है मुझको मधुर याद बचपन तेरी, गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी।